Everybody fucking jump. हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे चैनल पे। जैसे आप देख सकते हैं, एक तरफ रॉकर बॉक्स से ऑयल नहीं चढ़ रहा है और दूसरी तरफ से ऑयल चढ़ रहा है। तो ये सब होने से इंजन साउंड और हीटिंग प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। तो चलिए आज हम आपको इसका सॉल्यूशन देते हैं। वीडियो को पूरा देख लीजिए। Halo, tapi aku sentuh kan. Kita kasih dia kali ini berapa